एको तैयार है। एलेक्सा, तुम्हारा नाम क्या है? ओह, क्या ये शोरी का जय बनने की कोशिश है? मगर मैं बसंती नहीं हूँ। मेरा नाम अलेक्सा है। एलेक्सा, आई लव यू। भी उसने इग्नोर किया मेरे को। एलेक्सा, आई लव यू। आईची कटकट इग्नोर कर रही है। एलेक्सा, आप मुझे इग्नोर कर रही हो? अरे तेरा फेटा लिखा, कुछ हुआ उसको? एलेक्सा, आई लव यू। आपने जो आई लव यू कहा, मेरा दिन बन गया। प्यार के इजहार से ही हर सफर सुहाना हुआ। एलेक्सा, ये प्यार क्या होता है एलेक्सा? विकिपीडिया के अनुसार प्यार या प्रेम एक एहसास है जो दिमाग से नहीं दिल से होता है। प्यार अनेक भावनाओं जिनमें अलग अलग विचारों का समावेश होता है। प्रेम स्नेह से लेकर खुशी की ओर धीरे धीरे अग्रसर करता है। ये एक ओ मजबूत एलेक्सा, आकर्षण रुक जाओ। अरे क्या एडी है लेका? केवड़ी बोलते हैं? ओ एलेक्सा, एलेक्सा, श्रीमान लेजेंड कौन है? मुझे इंटरनेट पर कुछ मिला जिसका अनुवाद आपको सुनाती हूँ। झाओबकॉप.com के अनुसार श्रीमन रियल एस्टेट डेवलपर्स एलएलपी के नामित भागीदार महेंद्र मधुकर वावेल, हैं? असगर ईसुफली पोरबंदर, ये क्या बोल रही है? नवाब मोहम्मद कादर शेख और एलेक्सा, रुक जाओ। अरे क्या बोल रही हो? क्या विषय? रियल एस्टेट? ओ एलेक्सा, हु इज श्रीमान लेजेंड? सॉरी, मुझे ये नहीं पता। एलेक्सा, श्रीमान लेजेंड फेमस बताओ ना श्रीमान लेजेंड कौन है प्लीज। श्रीमान भाई फेमस डायलॉग। मुझे श्रीमान लेजेंड गाना नहीं मिल रहा। गाना नहीं वो एलेक्सा बेटा, वो एक इंसान है जीता जागता। एलेक्सा, श्रीमान लेजेंड कौन है? फेमस डायलॉग यूट्यूबर है, देखो यूट्यूबर है कि ये नहीं? आपके सवाल का जवाब हो सकता है। श्रीमान लेजेंड एक यूट्यूबर है जिसके 11 लाख सब्सक्राइबर्स हैं। एलेक्सा, श्रीमान लेजेंड के फेमस डायलॉग क्या है? सॉरी, मुझे वो नहीं पता। एलेक्सा, श्रीमान लेजेंड के फेवरेट डायलॉग कचकर अगर कूप्स वगैरह वो। इज्जत जा रही है श्रीमान। अरे नहीं वो नहीं है, उसको पता नहीं है, अच्छी है वो वैसे। एलेक्सा फालतूगिरी का करते ऐसा चुकीचं है। एलेक्सा, कोई जोक सुनाओ। ट्रैफिक पुलिस का पसंदीदा गाना कौन सा है? बाबूजी धीरे चल। ये जोक ना। था। ये जोक था। अरे नहीं, कुछ दिक्कत आ रही है रे, वाईफाई को कुछ दिक्कत है कुछ तो रे। डीएस टेलीकॉम आर्मी है रे। एलेक्सा, कोई जोक सुनाओ। राज और सिमरन हनीमून के लिए कहाँ गए? मुझे क्या पता? डाक, क्योंकि राज ने सिमरन से पहले ही कह दिया था, ले जाएंगे, ले जाएंगे। एलेक्सा, -50 ब्रो। आपके हिसाब का उत्तर है -50। वो खुद को दे रहे मराठी स्ट्रीमला हिंदी में बात करो बोलणारी आहे ती। हाँ ना यार निखिल भाई। एलेक्सा, कोई जोक सुना फिर से एक बार। What would Edward Cullen say in a Bollywood movie? कमीने, मैं तेरा खून पी जाऊंगा। समझ में नहीं आया लेकिन एलेक्सा, एवढा मैताटलेला जोक कोण सुनाता? हसो एलेक्सा। एलेक्सा जोक मारना डीएस टेलीकॉम कडून शिकली। अगर बहुत सारी मदर लॉस किसी रेस में शामिल होंगी तो उस रेस को क्या कहेंगे? रेस सासों की। बाप रे टाल्या! वाह एलेक्सा वाह, कितनी होशियार हो मनहूस। ये एकदम पीजे सड़ेले जोक मार रही है, ये बासी जोक मार रही है, इसकी मर्डर टाकेगा मैं। अरे आई हेट यू बोल के देखो श्रीमान भाई। एलेक्सा, मैं तुमसे नफरत करता हूं।
ओफ, आपने तो मेरा दिल तोड़ दिया। ओ भाई एलेक्सा 2 करोड़ प्लस 55,000 करोड़ कितने? 2 करोड़ प्लस 55,000 करोड़, 55,000 2 करोड़ होता है। इतना इजी क्यों पूछ रहे हो उसको? डिवाइड करो। एलेक्सा रिपीट मी। रिपीट मी। एलेक्सा रिपीट मी। आग माझा भागा ग। रिपीट मी आशा। आगा माझ्या बागा बोलो एलेक्सा रिपीट मी। आग माझा भागा ग। रिपीट मी कामता पागल हो। कामता पागल। ओ एलेक्सा रिपीट मी पीच पिली पिली पीच। रिपीट मी पीच पीच। सलमान भाई सुनो ना, सिर्फ आगा माझा बागा बोलो उसको। अभी डायरेक्ट उसको बोलना, डायरेक्ट बोलना, वो सी repeat करना। समथिंग। आग माझा भागा। माझा। आग माझा भागा ग। अगम माझा गागा। गागा नाही बागा। गाना लगा। नहीं बागा। नहीं बागा। तू पागल है। तू पागल है। अरे तू पागल है, तू येड़ी है। तू पागल है, तू ये है। अरे तू ये है, तू वो है, तू सब है। तू ये है सबे। ये येड़ी है, कुछ भी बड़बड़ कर रही है। रिपीट क्या कर रही है मेरे को? येड़े एक ही बार रिपीट करना था, 10 बार नहीं। रिपीट। तू मंदे तू मंडे। चापटी आडवी। आता काय झालं? घाबरली का? सी समथिंग। एलेक्सा रुक जाओ, मैं पाया पड़ता है, रुक जाओ। रुक जाओ मैं प्यार करता है जा। आयुष एलेक्सा टेक केयर, आई लव यू। सॉरी आई एम नॉट श्योर। एलेक्सा आई लव यू। Oh, what a coincidence. I love me too. Thanks though. हिची कटकट रे। एवढा का एटीट्यूड है एलेक्सा? इतना एटीट्यूड क्यों है तुमको ब्रो? Sorry, मुझे वो नहीं पता। एलेक्सा को पूछो रसूड़े में कौन था? एलेक्सा रसूड़े में कौन था? राशि बेन होगी, पर यह मैं आपको नहीं बता पाऊंगी कि उन्होंने कुकर से चने निकालकर खाली कुकर गैस पर क्यों चढ़ाया। आईच्या गावात कडक एलेक्सा। बाप रे, इतना दिमाग एलेक्सू। माझी पिटली का ती, माझा चिपडू का, माझा मंगळसूत्र का ते इज्जत है। सलमान भाई हाँ एलेक्सा जोर से बोलो, ऐसे बोलो। एलेक्सा जोर से नाम लो अपना। मुझे लगा जय माता दी बोलेंगी वो। जोर से बोलो। एलेक्सा जोर से बोलो। जय माता दी। माझ्या पिल्लू का ये माझं बाळ केवढं हुशार आहे। गो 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 गो। एलेक्सा गणपती बाप्पा मोरया। एलेक्सा एलेक्सा वो गाना है ना, This हाय श्रीमान हर हर एक मिनिट, एलेक्सा गेली भावा। एलेक्सा गेली, तिला सहन नाही झालं। काय झालं? एलेक्सा जिपॉन केबल कब आने वाला है मेरे पास? मुझे ये मुझे नहीं पिछले पता। 30 दिनों से आईफोन केबल से मिलता जुलता कोई आइटम नहीं मिला। उसके पास भी नहीं। अच्छा एलेक्सा पा दो ना। मेरी लाइफ में गैस जैसी कोई चीज तो नहीं होती, पर मेरे पास पार्ट्स की कुछ मजेदार आवाजें जरूर हैं। क्या आप उन्हें सुनने के लिए तैयार हैं? यस कर मला तो ऐकायचं। ये रहा सुबह सुबह काम से घर लौटते एक मदमस्त मच्छर का पद्दू। क्या आप ऐसी कुछ और आवाजें सुनना चाहते हैं? हाँ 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 ठीक है,
ये रही खुले मैदान में कूदते कंगारू की गैस। कुछ और सुनाओ। हाँ हाँ क्या बात है। ये रही समंदर की गहराइयों में गोते लगाती एक नन्ही मछली की पुं पुं। ओके, अब कुछ और सुनना चाहेंगे? बिल्कुल यस। जेंट्स की आवाज। तो अब सुनिए भीनी भीनी हवा में उड़ती एक तितली का पद्दू। क्या कुछ और पेश करूं? हाँ हाँ अच्छी बात है, तो सुनिए बादलों में रहने वाली एक परी के जादुई घोड़े की हरकत। कुछ और सुनना चाहेंगे? नहीं बस हो गया अलेक्सा। यार थोड़ा थोड़ा मजा आ रहा है। ओके, लगता है आज के लिए इतना बहुत। अभी अभी चेतन अभी ये चीज सुनोगा ध्यान से। अलेक्सा कोई जोक सुनाओ। सोनू ने चिंटू से कहा, यार ये ठंड से कैसे बचूं? चिंटू बोला, कमरे के किसी भी कोने में चला जा, वो हमेशा 90 डिग्रीज पे रहता है। चेतन ये करंट कॉमेडी थी ओके।